if a convention war starts and anything could happen, but supposing a country seven times smaller than its neighbor is faced with the choice, either you surrender or you fight for your freedom till death, what will we do? I ask myself this question. And my belief is, la ilaha illallah, there is no God but one. And we will fight. And when a nuclear-armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. It will have consequences for the world, which is why I repeat I'm here. Because I'm warning you, it's not a threat. It's a fear, worry, that where are we headed? And it is, I've come here to tell the UN, you've got to, this is a test for the United Nations. You are the one who guaranteed the people of Kashmir the right of self-determination. They are suffering because of that. And this is the time. This is the time not to appease, like in 1939 appeasement took place. This is the time to take action. And number one action must be that India must lift this inhuman curfew, which has lasted for 55 days. It must free all political prisoners, and especially those 13,000 boys that have been picked up. Parents don't know where they've disappeared. And then the world community must give the people of Kashmir their right of self-determination. Thank you. وزیراعظم عمران خان صاحب کشمیر کو اپنا پی آر کے لیے استعمال نہیں کرے گا تقریر کرنا آسان ہوتا ہے لیکن آپ نے صرف اپنا ڈومیسٹک آڈینس کو خوش کرنے کے لیے تقریر نہیں کرنا ہے السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سگنیچر ٹاک اور میں ہوں احمد شاہین امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے ناظرین آج پروگرام کا آغاز کریں گے اور سب سے پہلے بات کریں گے وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کی اقوام متحدہ میں تقریر جو انہوں نے جنرل اسمبلی سے اپنا خطاب کیا بہت جارحانہ انداز میں یہ خطاب تھا کافی طویل خطاب کیا مختلف جو موضوعات تھے ان کے اوپر انہوں نے مدلل گفتگو کی جو جن امور کے اوپر انہوں نے بات کی وہ بیسیکلی چار مختلف ایسے ایشوز تھے جس کو انہوں نے اپنا موضوع سخن بنایا سب سے پہلے انہوں نے بات کی ماحولیاتی تبدیلیوں کی اس کے اوپر انہوں نے اپنا ورژن دیا اس کے بعد منی لانڈرنگ کے حوالے سے بات کی اور خاص طور پہ جو اس کے اثرات ہیں جو غریب ممالک پہ اس کے اثرات ہیں وہاں سے جو رقم منتقل ہوتی ہے امیر ممالک پہ اس کے اوپر بھی تفصیل سے بات کی اور اس کے بعد اسلاموفوبیا کے حوالے سے انہوں نے کافی تفصیل سے بات کی اس کے مختلف پہلوؤں کے حوالے سے انہوں نے بات کی اور جو اسلام کو جوڑا جاتا ہے دہشت گردی کے ساتھ اس کے حوالے سے اپنے کنسرنز بیان کیے اور یہ بھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی ناموس کتنی اہم ہے مسلمانوں کے لیے ظاہری بات ہے یہ ایک اہم بات تھی جو انہوں نے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے کی تمام دنیا کے سامنے اس کے اوپر اپنا موقف بیان کیا اور سب سے اہم اور جو ان کی تقریر کا مین ایجنڈا بھی تھا جس کے اوپر سب سے زیادہ طویل انہوں نے بات کی کشمیر ایشو تھا کشمیر کے اوپر جو 5 اگست کے بعد سے جو حالات ہیں خاص طور پہ ہندوستان کی طرف سے وہ انہوں نے اس فورم پہ کھڑے ہو کے نہایت تفصیل سے اس کا نقشہ کھینچا جو کشمیریوں کے اوپر بیت رہی ہے ہندوستانی افواج کی جانب سے جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں کشمیر کے اندر ان تمام باتوں کا احاطہ کیا اور اپنی تقریر کے آخر میں انہوں نے مطالبہ کیا نہ صرف اقوام عالم سے بلکہ اقوام متحدہ سے بھی کہ وہ اس بارے میں ایکشن لے اور جو کشمیریوں سے وعدے کیے گئے ہیں جو قراردادیں اقوام متحدہ میں پاس کی جا چکی ہیں ان کی روشنی میں حق خود ارادیت دے یقینی طور پہ ایک اچھی تقریر تھی بہت کافی موضوعات کا احاطہ بھی کر رہی تھی اور اس کو بہت زیادہ سراہا بھی گیا قومی سطح پر بھی بین الاقوامی سطح پر بھی لیکن جو اپوزیشن ہے اس کے کچھ عناصر کی جانب سے ہمیشہ کی طرح اس کے اوپر تنقید بھی کی گئی اور پھر اس کے جواب میں تحریک انصاف کے حامیوں کی جانب سے خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ بھرپور انداز سے اس تقریر کا دفاع بھی کیا گیا اور مخالفین کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا یوں 27 تاریخ کو جو تقریر ہوئی تھی ابھی تک وہ موضوع سخن بھی ہے موضوع بحث بھی ہے
اور اس کے بارے میں گفتگو کی جا رہی ہے۔ ہم بھی اپنے آج کے پروگرام میں اسی کو لے کے چلیں گے، اس کے جو پروگرام کا پہلا حصہ ہے اسی کے اوپر بات کریں گے، تقریر کے حوالے سے اور اس کے آئندہ آنے والے اثرات کیا ہو سکتے ہیں۔ یہاں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ میر اکرام حسین صاحب موجود ہیں، ہمیشہ کی طرح میر صاحب بہت شکریہ آپ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ میر صاحب، تقریر بلا شبہ ایک اچھی تقریر تھی اور واقعی عمران خان صاحب نے پاکستانی قوم کی نمائندگی کی، امت مسلمہ کے جو اہم ایشوز ہیں اس کے اوپر انہوں نے توجہ دلائی، اور اسی مطابق جو تقریر اس پلیٹ فارم پہ جس طرح کی تقریر ہونی چاہیے تھی اسی طرح کی تقریر ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ بہت شکریہ احمد شاہین۔ اچھا، اس پورے موضوع میں جو سب سے اہم بات، تقریر کی حد تک نہیں ہے یہ معاملہ جی، یہ اس پلیٹ فارم پر بات کرنا، موضوع کا چننا، یہ اس سے بھی کہیں بلند اور آگے کی بات ہے۔ جو نہ صرف اگر اس کے تمام پہلوؤں پر اگر غور کریں، اگر صرف کوئی یہ تیاری کر کے چلا جائے کہ مجھے زندگی میں ایک چانس ملا ہے اقوام متحدہ میں اپنے ملک کے حد تک بات کرنے کی، تو عمران خان اس سے بھی آگے چلے گئے۔ درست کہ اس نہ یہ عمران خان، میں بلکہ ایک لفظ اور کہوں گا، یہاں عمران خان خود سے نہیں بولا، جب بات آگے دو جہاں کی جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے، ان کی شان کی بلندی کی جائے، تو اس کے لیے لوگ چنے جاتے ہیں۔ مطلب عاشق رسول ہونے کے لیے مولانا یا عالم دین ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اللہ نے اپنے حبیب کے لیے جس کو بھی استعمال کرنا ہے اللہ کر لیتا ہے، اور وہ چنے گئے۔ تو ایک تو یہ خراج تحسین پیش کروں گا کہ عمران خان اپنی زندگی میں اس کام کے لیے تو چنا گیا کہ پوری ویسٹ کو یہ بتایا کہ جب آپ کا جس کا دل چاہتا تھا گستاخی کر دی ہمارے نبی کی شان میں، اور کروڑوں اربوں مسلمانوں کا دل دکھا دیا اور پھر آرام سے بیٹھ گئے۔ ایک تو یہ بڑا جو سب سے زیادہ اہم اس تقریر کا پہلو تھا، اس سے بڑا پہلو کوئی نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کے بعد سارے وہ نچلے درجے ہیں جو دنیاوی معاملات ہیں، جو جان ڈالی، جو آج 9/11 کے بعد کانپتے تھے پیر بات کرتے ہوئے، بڑے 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 طاقتور اسلامی لیڈرز کے پیر کانپتے تھے کہ اسلامک فوبیا پہ بات کرے۔ 9/11 کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جن لوگوں نے گستاخی کی، ویسٹ کو اس کا احساس دلائیں کہ ہم یہ دین اسلام ماڈریٹ اور یہ نارمل یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، صرف ایک ہی دین ہے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا اس تقریر کی، یہ جو اہم بات چلے بالکل اس کے باقی بھی جو مختلف پہلو ہیں ان کا بھی جائزہ لیں گے۔ ناظرین، اس وقت ہمیں یہاں ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں محترم تنویر زمان خان صاحب، سینئر تجزیہ نگار ہیں، سینئر کالم نگار ہیں۔ تنویر صاحب، بہت شکریہ جوائن کرنے کا۔ ہم اس وقت بات کر رہے ہیں جو عمران خان صاحب کی حالیہ تقریر ہے جو اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی سے انہوں نے خطاب کیا، آپ اوور آل اس تقریر کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی بہت مہربانی۔ یہ بنیادی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ تقریریں یو این کے اندر بہت سے لیڈروں نے کی ہیں تاریخ میں، اور جو ہیڈ آف دی سٹیٹ جاتے ہیں وہاں پہ نمائندگی کے لیے، وہ ظاہر ہے سپیچز وہاں پہ کیا کرتے ہیں، اور اسے ایک لوگوں کا، ایک اس ملک کا ایک پوائنٹ آف ویو ضرور وہاں پہ سامنے آتا ہے اور دنیا دیکھتی ہے اور سنتی ہے۔ جو عمران خان صاحب کی تقریر ہے اس میں پتہ نہیں اس میں کیا ایسی خصوصیت ایسی دیکھی جا رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہماری جو قوم ہے وہ اپنے طور پہ ایک نوآبادیاتی ذہن کی قوم ہے، ان کو انگریزی میں باتیں کرنے والے لوگ ویسے ہی بڑے گلیمرس دکھائی دیتے ہیں۔ وہ اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ لون کو ایک کہ جی انگریزی میں تقریر کی ہے، وہ انگریزوں کے وہ سب کے چھکے چھڑا دیے ہیں، کیا ایسی بات؟ آپ تو وہاں پہ مان رہے ہیں اپنی سپیچ کے اندر کہ ہماری آرمی نے القاعدہ کو ٹرین کیا، جو بات کر رہے تھے ابھی صاحب اسلام فوبیا کی، جب آپ کہتے ہیں کہ القاعدہ کو ٹرین کیا، جب آپ یہ بات ایک ملک کا وزیر اعظم اپنی فوج کی اس کردار کو دنیا کے سامنے تسلیم کر رہا ہے کہ ہم نے ان کو ٹرین کیا تھا اور اس کے بعد ہم انہوں نے یہ کام کیا ہے۔ اب القاعدہ جو ہے، القاعدہ ایک ایسی تنظیم ہے جس کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے 9/11 کا واقعہ بھی کیا تھا۔ تو اب آپ اس اینگل سے اگر چیز کو دیکھیں تو اب آپ کہیں گے کہ جی ویسٹ کے اندر اسلام و فوبیا بہت زیادہ ہے، اسلام کے اندر یہ چیزیں بہت ہیں۔ اس کا جواز تو وزیر اعظم صاحب نے اپنی سپیچ کے اندر خود دے دیا
कि हमने अलकायदा को ट्रेंड किया था, तो अगर वो इस्लाम के, अगर वो आज इस्लाम को, इस्लाम के खिलाफ कोई बात कर रहे हैं, तो उसका जवाब तो उसके ट्रेनर, मतलब बिहाइंड पूरी स्टोरी के अंदर कौन कौन रोल है वहां पे प्ले कर रहा है, वो तो बात सामने नमाया हो रही है। तो उस हवाले से आप देखें कि पाकिस्तान तो एक तरह से बड़े डिफेंसिव पे आ रहा है, इसके इस जो बात इन्होंने की है आप इसके कॉन्सिक्वेंसेस देखेंगे। ये हमारे लोग जो हैं बड़ी जल्दी बगले बजाने से शुरू हो जाते हैं, इन्हें चीजों के कंटेंट का अंदाजा नहीं होता। फिर कश्मीर की बात देखें आप देखें कश्मीर की बात की है। अब ये कश्मीर की बात जो है, कश्मीर का यूएन को आप दबाव डाल रहे हैं, भाई यूएन में तो कहीं सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात ही नहीं है, वहां तो एक्सेशन की बात है कि आपने इंडिया के साथ रहना है या पाकिस्तान के साथ रहना है। वहां पे हमारे उन हुक्मरानों ने वहां पे उनके उनसे सेल्फ डिटर्मिनेशन की जो वो ऑप्शन थी इंडिपेंडेंट रहने की, वो तो हटा दी थी। च्वाइस तो कश्मीरियों के पास, बेचारों के पास दो है, या वो इंडिया के साथ जाए या पाकिस्तान के साथ जाए। इसी को आजादी, इसी बात को आजादी कश्मीर का नाम दिया जाता है। अब आप इन बातों को अगर गौर करें तो आप देखें तो सूरत हाल इस तरह से नहीं है जिस तरह से लोग आम देख रहे हैं, और इनको मीडिया ने भी उठा दिया। जाहिर है कि एक एस्टेब्लिशमेंट का पीछे एक है कि अल्ताफ अपना इसका इमरान खान का ग्राफ गिर रहा था, उसको जरा उठाने के लिए एक एक, एक पूरा एक बकअप, एक सारा एक स्पीच को इस तरह से उठाएं कि जैसे जैसे कि इमरान खान को फील हो के वो एक वर्ल्ड कप जीत, मतलब इमरान खान के हर लुत्फ की इंतहा वर्ल्ड कप जीत के आने की फीलिंग है। तो वो उस हवाले से उनको जहां से भी आते हैं, अमेरिका से होके आते हैं उनको वर्ल्ड कप का लुत्फ आता है, वो यूएन से होके आते हैं उनको वर्ल्ड कप का लुत्फ आता है। तो उनकी पीक लुत्फ की वही है, और वो हर चीज को उसी हवाले से देखते हैं। अच्छा तनवीर जमान साहब, आपने अहम जो पहलू है उनकी तरफ तवज्जो दिलाई है। एक इसी तनाजुर में एक सवाल ये भी आपसे पूछना चाहूँगा, कुछ हल्के इस बात को भी आपने उस तरफ इशारा तो किया, लेकिन मैं चाहूँगा मज़ीद इसकी तफसील से इसके ऊपर आप बात करें कि ये तासुर दिया जा रहा है कि जो मुल्क में मसाइल थे उनसे तवज्जो हटाने के लिए इस तकरीर को भी, एक तो उसकी जो टोन थी वो इतनी जारहाना रखी गई ताकि जो गवर्नेंस के इशू हैं पाकिस्तान के अंदर उससे तवज्जो हटाई जा सके, और फिर जो इल्ज़ाम लग रहे थे हुकूमत के ऊपर, खुद इमरान खान साहब के ऊपर, कुछ लम्हात के लिए, कुछ अरसे के लिए उन इल्ज़ामात से बचत हो सके और कौम जो है वो इस तकरीर के सहर में रहे। क्या आप देखते हैं कि ये ऐसा ही है? वैसे तो आपके सवाल में ही जवाब भी मौजूद है कि जो बात, ये बात अपने तौर पे बड़ी अयां है कि जो मैंने पहले भी कहा था कि उसका ग्राफ, जब इमरान खान की हुकूमत का ग्राफ डाउन हो रहा है, उसको उठाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट ने साथ इसको एक बकअप दिया, और इसको जो है एक उस स्पीच को जो है वो उठा के एक एक बॉडी, एक आइडियल स्पीच तो भुट्टो साहब ने की थी, वो भी बड़ी अच्छी स्पीच थी, बाद में शिमला चले गए। उसके बाद आपने देखा कि वो उन्होंने, मतलब शिमला मुआहदे के तहत अभी तो हम यूएन के पास जाने के अहल ही नहीं है, क्योंकि ये तो बाइलेटरल इशू हो चुका है, और इसको जो है वो आपने पहले आपस में तय करना है कि आप इसको हल करेंगे, कैसे हल करेंगे। यूएन की इंटरवेंशन तो वैसे ही आपने उसके लिए दरवाजे बंद कर दिए हैं, तो वो तो एक अपने तौर पे टेक्निकल एक चीज वहां पे मौजूद है। तो लोगों को, क्योंकि कश्मीर के इशू के ऊपर बताया ही नहीं जाता, लोग एक तो मिस इन्फॉर्म्ड है, दूसरा है कि लोग एक बहुत बड़े प्रोपेगेंडे का शिकार है, क्योंकि ये इशू जो है ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का इशू है। अगर इसको कश्मीरियों का इशू बना के चलाया जाता तो आज इसकी सूरत हाल कुछ और होती। अगर इसको कश्मीरियों की आजादी का इशू बना के चलाते तो मेरा सवाल और होती। तनवीर साहब सवाल करूंगा, बहुत शुक्रिया। दो बातें, एक तो वो जो तसलसल था कि हम अलकायदा के मेंबर बने, उसके साथ उसने ये भी कहा था कि हमने सबसे बड़ी गलती की कि जो हम अमेरिका के साथी बने, ये भी तकरीर का हिस्सा है। फिर उसके बाद इस तकरीर में जब वेस्ट के बारे में ये कहा गया कि हमने जो वेस्ट के अमीर मुल्क हैं वो गरीब मुल्क के, जब करप्ट सियासतदान दौलत लूट कर आते हैं, वेस्ट उनको एकोमोडेट करती है और ऐसे लॉज हैं कि जिसमें हम फंस जाते हैं और उनकी बड़ी, उनसे रिकवरी हमारे लिए नामुमकिन है, तो गरीब मुल्कों की, गरीब मुल्क क्या करे, इस पर आपकी क्या राय है?
ये बात तो इमरान खान खुद भी यहाँ पे टैक्स का बचाने का तरीका कार चलाते रहते हैं, तो जाहिर है कि इन सरमाया मैंने सवाल का जवाब पूछा है, इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, एमएनपी अपार्टमेंट्स हो, सारे ही करते हैं, ये सारे ही मतलब लोग आते हैं, इन लोगों ने टैक्स हेवन बनाए, ये एक कैपिटलिज्म की बात है, ये एक पूरे सरमायादारी निजाम का मामला है कि यहाँ पे पूरा जो सरमायादारी निजाम है इसके अंदर लूट घसूट का एक लेजिटिमाइज्ड तरीकाकार इन्होंने रखा हुआ है, जिसके अंदर के एक लूटमार की दौलत ये खुद भी बनाते हैं, लोग भी यहाँ पे लेके आते हैं, तो ये तो एक नॉर्मल एक प्रैक्टिस के तौर पे मौजूद है, ये कोई नई बात नहीं है। तनवीर साहब साथ ही रहिएगा, एक कॉलर भी हम इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं, उनको भी हम साथ शरीक कर लेते हैं, फिर जो तकरीर के दीगर मामलात हैं, दीगर पहलू हैं, अहम पहलू हैं, उनके ऊपर भी आपसे भी राय लेंगे। यहाँ पे मीर इकराम साहब भी स्टूडियो में मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सैयद मुश्तबा साहब, आपको भी खुश आमदेद यहाँ पे, जी अपनी राय का इजहार कीजिएगा। अच्छा आप, बहुत शुक्रिया अहमद शाहीन, मैं आपको थोड़ा ही टाइम लूंगा। असल में ये दौरे के बाद मुसलसल जो हाइप क्रिएट हुआ है, तो उसपे यही कि हम दौरे को दो मुख्तलिफ पहलुओं से नहीं देख रहे, हम दौरे को एक ही पहलू से देख रहे हैं, और वो इमरान खान साहब की तकरीर के हवाले से। हमको ये देखना चाहिए कि तकरीर कैसी, तकरीर का एक अलग मामला है, और दौरा कामयाब था या नहीं था इसके ऊपर दूसरे पहलू से गौर करना चाहिए। जहां तक तकरीर का मामला है, कौम के दिल की आवाज थी, जो चीजें उन्होंने कही वो हर पाकिस्तानी वही सोचता है, बल्कि हर मुसलमान भी वही सोचता है। लेकिन आपने सुनी होगी कि बीम की आवाज, कि बीम हर साहिब ज़ौक को बहुत पसंद है, उसके उसका जो सुर है उसको बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है, लेकिन अगर वो भैंस के सामने बजाई जाए तो उसका कोई असर नहीं होता। तो इमरान खान साहब ने बहुत दिल से तकरीर की, जैसे कि बीम बजाने वाला बहुत दिल से तकरीर करता है, लेकिन जिस चीज के सामने वो बजा रहा था वो भैंस थी, जिसके सामने भैंस के सामने बीम बजाए तो उसका कोई असर नहीं होता। जहां तक दौरे का ताल्लुक है, ये मुकम्मल तौर पर नाकाम दौरा है, इसमें ना वो अक्वामे मुत्तहदा के सामने जो है कोई अपने ह्यूमन राइट्स पे अपनी कोई रेजोल्यूशन पेश कर सका, और आज ताजा तरीन खबर ये है कि मलिहा लोधी साहबा को रिमूव कर दिया गया है। मुझे नहीं पता इस खबर से अच्छा ये गलत है, लेकिन आप ये बताएं कि दौरे की तमाम तर तैयारियां जो है अमरीका में या अक्वामे मुत्तहदा में पाकिस्तान का मिशन करता है, अगर वो अच्छी परफॉर्मेंस करता है तो उस पर उसको जो है उसको दाद मिलनी चाहिए, ना कि उसको रिमूव कर दिया जाए और उसकी जगह नए सफीर को ले आए। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान मिशन को जो जिम्मेदारियां दी गई थी दौरे से पहले, उसमें बिला शुबा ये जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल में जो रेजोल्यूशन पेश करने का मामला था वो भी शामिल था, उसमें वो मुकम्मल नाकाम हो गया, और उसमें यही नाकामी है जिसकी बुनियाद पर मलिहा लोधी साहबा को जो है वो अपने ओहदे से हटा दिया गया है। और अगर ये जवाब पेश किया जाए कि ये रूटीन की कार्रवाई है और मुनीर अकरम साहब को उनकी जगह मुकर्रर किया जा रहा है, तो मुनीर अकरम साहब का भी नवाज शरीफ से ताल्लुक रहा है पहले उनके गवर्नमेंट में भी वो रहे हैं, तो इसलिए ये लॉजिक अब नहीं चलेगी कि मलिहा लोधी को इसलिए हटाया गया है कि वो नवाज शरीफ साहब के दौर में भी थी, जरदारी साहब के दौर में भी थी, तो ये डिप्लोमेट थे, इनका ताल्लुक हर हुकूमत से होता है। तो ये इस चीज की वाजे इंडिकेटर्स है कि दौरा मुकम्मल तौर पर नाकाम हुआ है। तकरीर बहुत अच्छी थी, लेकिन जिस तरह की खुशियां मनाई जा रही हैं उसका ना कोई जवाब है, और वो एक अजीब किस्म की एक हाइप क्रिएट की जा रही है, इमरान खान साहब को जिसे कहते हैं नजात दहंदा करार दिया जा रहा है, और मेरा तो बाद लोगों का तो बस नहीं चल रहा कि वो इमरान खान साहब को पता नहीं कहते हैं इस दौर का कोई मुजद्दद साबित कर दें या क्या साबित कर दें, इस किस्म की कोशिश की जा रही है। मेरे ख्याल में इससे कौम को सिर्फ इल्यूजन में क्रिएट डाला जाएगा और इसका नुकसान होगा। जी बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। अच्छा तनवीर साहब, जो एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा मलिहा लोधी के हवाले से ही, आपके ख्याल में क्या वजह हो सकती है यूँ दौरे के अचानक बाद उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया, और अगर वाकई ये इस वजह से किया गया कि वहाँ पर सफारती महाज पर कुछ नाकामियाँ थी, तो फिर क्या जो वज़ीर ख़ारजा हैं पाकिस्तान के उनको भी हटाया जाएगा, इसमें वो भी कसूरवार नहीं है? मेरे ख्याल में इसमें एक मलिहा लोधी का एक पॉइंट ऑफ व्यू भी है सियासत के हवाले से और इन चीज़ों के हवाले से। वो एक खातून हैं, उनका कई चीज़ों में एक विजन जो है वो डिफरेंट है इमरान खान की हुकूमत का, जो टोला है ये सारा जो बाहर गया हुआ था जो एक्टिव है, तो उस हवाले से यकीनन कहीं ना कहीं इख्तलाफात हुए होंगे। और फिर हमने एक जगह पे, हम यहाँ पे जाहिर है कि बाहर बैठे हैं, पाकिस्तान में कोई बैठ के वो बात करे तो वहाँ तो गद्दारी हो जाती है। हमने यहाँ पे बैठ के देखा दोनों चैनल, समझे, हमने पाकिस्तान का चैनल भी देखा और हमने इंडिया का चैनल भी देखा, हम दोनों चैनल यहाँ पे बैठ के देखे। हमने देखा
कि अमेरिका के जो इंडिया के साथ रिलेशंस हैं, जो जो रोमांस उन्होंने आपस में दिखाया, जो उन्होंने एक रिलेशनशिप का और अपने एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट का जो माहौल दिखाया, वो पाकिस्तान के हिस्से में नहीं आया उस तरह से जिस तरीके से उन्होंने किया। अब इसके अंदर आप अगर लोगों को कह रहे हैं कि ये लोग जो हैं वो अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से असूलों से हट रहे हैं, भाई ये अब इमरान खान ने अपनी स्पीच में ये बात भी कही कि अपने तमाम जो ममालक में बैठे हैं वहां पे उनको और वेस्ट को उन्होंने कहा कि जी आप अपने पैसे के इंटरेस्ट के लिए आप एक जो सही खालस लोग हैं आप उनको इग्नोर कर रहे हैं। अरे भाई इतने मासूमाना बात जो होती है वो जाहिर है कि दुनिया की एक आलमी सियासत में वो इस तरह से नहीं चलती। लोगों के इंटरेस्ट हैं, लोगों के आलमी इंटरेस्ट हैं, मुल्कों के इंटरेस्ट हैं, वो अपने मुआशी इंटरेस्ट के हवाले से ही अब अमेरिका का अब अमेरिका ने अपने 35 करोड़ अवाम को रोटी खिलानी है, इंडिया ने अपने 125 अरब अवाम को रोटी खिलानी है। तो तनवीर साहब इसका मतलब है पाकिस्तान को लूटे और फिर ले जाके अमेरिका और इंग्लैंड में पैसा लगाए। तो सरमायादारी निजाम तो ऐसी है, इसको देखें, अगर इमरान खान कोई ऐसी विजन दे, कोई ऐसा सरमाया को कोई ऐसा निजाम दे जो इकोनॉमिक्स के अंदर गुरबा के लिए एक अमीरों से दौलत लेके उनको दी जाए, बड़े बड़े जागीरदारों और इन बड़े बड़े जो सरमायादार हैं इनको इनकी दौलत के ऊपर को हद मुकर्रर की जाए और इसका गरीबों को हिस्सेदार बनाया जाए तो हम कहें कि वो सरमायादारी निजाम को चैलेंज कर रहा है, वो तो ऐसी कोई बात नहीं करता। लेकिन वो तमाम लोग तो खुद इमरान खान साहब के दाएं बाएं ही मौजूद है जिनके हवाले से हम बात कर रहे हैं। मीर इकराम साहब आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा, फिर हमें चूंकि ब्रेक पे भी जाना है। तकरीर के हवाले से अमूमी तौर पे तमाम लोग ये मानते हैं कि चलें अच्छी तकरीर थी अल्फाज के हद तक या जिन जज्बात का भी उन्होंने इजहार किया, लेकिन तकरीरें तो इमरान खान साहब हमेशा से अच्छी करते हैं, हुकूमत में आने से पहले भी बहुत अच्छी तकरीरें करते थे, इसी वजह से लोग उनकी तरफ मुतवज्जो हुए, हुकूमत के आने के बाद भी खासतौर पर जो पहली तकरीर थी उसमें 100 दिन का उन्होंने अपना लाहे अमल दिया था, बहुत अच्छी तकरीर थी। लेकिन मसला ये है कि उसके कुछ अरसे बाद ही वो यू टर्न ले लेते हैं। आप देखते हैं ये जो इन्होंने जो असम्बली के फ्लोर पे खड़े होके वहाँ पे कहा जनरल असम्बली से, उसमें कितना टाइम लगेगा उनको यू टर्न लेने में या अपनी बातों से फिरने के? अच्छा, इसमें जो तकरीर इमरान खान साहब ने उधर की, उधर यू टर्न वाले तो बात ही नहीं है, उधर तो वो सीधी बात कर दी, वो बात जो करने वाली थी कर दी, जिसमें वेस्ट को उन्होंने कहा कि भाई आपने जो एक सिस्टम बनाया हुआ है कि गरीब मुल्कों से लोग पैसा लूट कर लाते हैं, अमीर मुल्कों में लगाते हैं ये, और फिर हम बेबस हैं, हमारे पास ना इतना पैसा है कि हम हैवी कोई फीसिस दे के उधर वकील खड़ा करें और आपके मुल्क के साथ लड़ें, तो ये अक्वामे मुत्तहदा इसमें एक्टिव हो और हमारे जो लोग हैं और हम फिर उस पर जो कर्जे हमने लिए हुए उस पर हम इंटरेस्ट पे करते हैं, ये इसमें तो यू टर्न वाली कोई बात नहीं है, इसमें सीधी बात है, उन्होंने वेस्ट को उनका चेहरा दिखाया है, वो दिखा दिया। फिर इस्लामिक फोबिया के ऊपर बड़ी ज़रूरी बात करनी थी, हमारे जो मुसलमान ये अच्छा दो हमारे ओवरसीज या जहाँ जहाँ भी मुसलमान आबाद हैं उनको इस चीज़ का ज़्यादा सामना है इस्लामिक फोबिया का, ठीक है, जो 22 करोड़ अवाम जो पाकिस्तान में मौजूद है उन पर तो सारी दुनिया के इल्ज़ाम लगे हुए हैं ऑलरेडी के जी, चाहे वो गवर्नमेंट किसी की भी हो, चाहे वो नवाज शरीफ की हो, भुट्टो की हो, इमरान खान की हो, किसी भी गवर्नमेंट में हमारे पर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम हैं, वो पाबंदियाँ भी लगी रहीं हम पर मुख्तलिफ दौरों में। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक है इस वक्त अक्वामे मुत्तहिदा की तकरीर का, तो ये तकरीर तो वेस्ट को एक पूरा चेहरा दिखाया है। लेकिन उसमें एक जो आखिरी पॉइंट था, हम आखिरी सांस तक लड़ेंगे, लड़ने का कहीं इससे भी तो यू टर्न नहीं ले लेंगे, क्योंकि हमारे सामने 1971 की मिसाल मौजूद है, भुट्टो साहब ने भी बहुत जज्बाती तकरीर की थी, गालबन 10 या 11 दिसंबर को उन्होंने वो तकरीर की, पोलिश रेजोल्यूशन भी उन्होंने फाड़ी और 16 तारीख को पाकिस्तानी फौज ने हथियार डाल दिए थे। सर ये जीतने से पहले जीतने वाली बात है, ये अमन में जीत है, उन्होंने जो एक बॉर्डर पे बैठा सिपाही है ना उसके जज्बे को बुलंद किया ये कह के कि हम आखिरी दम तक लड़ेंगे, अगर वो वहाँ कहते कि हम नहीं लड़ेंगे तो हमारा सिपाही कैसे लड़ता, हमारे सिपाही के जज्बात बुलंद हुए। और दूसरा कलमे पर ईमान है, कलमा पढ़ के उन्होंने कहा कि हमारा अल्लाह पर ईमान है, हम लड़ेंगे। चलें बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया नाज़रीन। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो अक़वामे मुत्तहिदा में तकरीर की, हमारे साथ मीर इकराम साहब भी मौजूद हैं और तनवीर जमान साहब भी मौजूद थे, उनका भी बहुत शुक्रिया। एक वक्फ़ा लेंगे, वक्फे के बाद आके हम मज़ीद पहलुओं का जायज़ा लेंगे, मुख्तलिफ बातें करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں. ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے جو اقوام متحدہ میں خطاب کیا، مختلف پہلوؤں کا ہم نے اس کا جائزہ لیا، ان کی تقریر کا، اور اس کے اوپر بات بھی کی. لیکن اب وزیراعظم صاحب ملک واپس پہنچ چکے ہیں، وہ پاکستان میں موجود ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پہ جو آگے کے معاملات ہیں کس طرح سے وہ چلاتے ہیں، کون سے ایسے اہم چیلنجز ہیں جو ان کو درپیش ہوں گے. انہوں نے کشمیر کے اوپر بھی بہت بات کر لی، کرپشن کے اوپر بھی پچھلے ایک سال سے ہم دیکھ رہے ہیں باتیں ہو رہی ہیں، لیکن اب جو عمل کا وقت ہے، اور خاص طور پہ گورننس کے حوالے سے اس چیز کو ہم دیکھیں گے. یہاں پہ امیر اکرام صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، جبکہ ٹیلی فون لائن پر پاکستان سے ہمیں معروف تجزیہ نگار کرم الہی گوندل صاحب اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت شکریہ گوندل صاحب جوائن کرنے کا. آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. جی اچھا سر، سب سے پہلے یہی آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ کیا ایسے میجر چیلنجز ہیں جو آپ دیکھتے ہیں اب عمران خان صاحب کو، ان کی حکومت کو درپیش ہیں. واپس آ کے جو سب سے پہلا اہم کام تو انہوں نے یہ کیا ہے، ملیحہ لودھی صاحبہ کو ان کے جو ان کا عہدہ تھا اس سے ہٹا دیا ہے، اور مزید کچھ تبدیلیوں کی خبریں بھی آ رہی ہیں، کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، تبدیلیاں تو جب سے یہ حکومت آئی ہے مسلسل تبدیلیوں کا عمل چل رہا ہے. کسی بھی شعبے میں ثبات نہیں ہے، مسلسل جو ہے وہ تبادلے ہو رہے ہیں، لوگوں کو ہٹایا جا رہا ہے، نئے لوگ لگائے جا رہے ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہم نے سسٹم کیسے چلانا ہے. آپ نے چیلنجز کی بات کی تھی، سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ یہ ہے کہ نااہلی تو میں نہیں کہوں گا، لیکن نالائکی ضرور ہوگی کہ آپ پورے سسٹم کو سمجھ ہی نہیں پائے، اور اس کو چلانے کی آپ نے ثابت کیا ہے کہ آپ کے لوگوں میں صلاحیت نہیں ہے. نیک نیتی اپنی جگہ پہ ہوگی عمران خان صاحب کی، لیکن ان کی جو ٹیم ہے اس ٹیم کی کارکردگی جو ہے وہ، آپ سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے، اس میں دیکھ لیجئے کہ اگر آپ کو دو مہینے پہلے پتا تھا کہ ڈینگی کا سیزن آ رہا ہے اور مسائل پیدا ہوں گے، تو نہ آپ نے سروے کیے، نہ آپ نے جو ہے وہ اس کا جو ہے آپ نے جو ہے وہ نہ ہی کوئی کاروائی اس حوالے سے کوئی بھی عملی اقدام نہیں کیا. جب لوگ اسپتالوں میں پہنچنا شروع ہوئے، تعداد بڑھ گئی، میڈیا پہ شور مچا، تو پھر آپ کو یاد آیا کہ آپ نے جاگنا ہے. یہی صورتحال وفاق میں بھی ہے کہ آپ واپس آئے ہیں، واپس آ کے آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا تھا کہ آپ نے جو خطاب وہاں پہ کیا، اس خطاب کے تناظر میں ملک میں اتفاق رائے پیدا کرنا تھا. اپوزیشن کی جتنی جماعتیں، جو لوگ آپ کو پسند نہیں ہیں آپ ان سے بات نہ کیجئے، لیکن ساری جماعتوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جن سے آپ بات کر سکتے ہیں، سب کو بلاتے، ان سے آپ بات کرتے، آپ کی ٹیم جو ہے جیسے ہے اس کو چلانے کی کوشش کرتے. کیونکہ اس وقت اب مسئلہ آپ کا جو بنیادی ہے وہ کشمیر تھا، آپ نے اس کو نظر انداز کیا، اور آپ نے جو ہے وہ نیا شوشہ چھوڑ دیا کہ وفاقی حکومت کابینہ میں جو ہے رد و بدل کر رہی ہے، مختلف وزراء چینج ہو رہے ہیں، پنجاب میں رد و بدل ہو رہی ہے. تو اس سے جو کشمیر کا ایک مومنٹم بنا تھا اقوام متحدہ میں خطاب کے بعد، وہ مومنٹم جو ہے وہ ڈیفیوز ہوتا نظر آ رہا ہے. پھر آپ نے احتساب کی بھی بات کی ہے. احتساب جو ہے وہ ایک سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ عدالتوں میں جب پروزیکیوشن میں کیس جاتا ہے تو نیب کے ہر پروزیکیوٹر کی، جو بھی متعلقہ جج ہیں، وہ ان کی کلاس لیتے ہیں کہ آپ کی تیاری نہیں ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں. تو احتساب صرف جو ہے لوگوں کو پکڑنے اور بند کرنے سے نہیں ہوتا ہے. آپ پہلے جو ہے وہ ثبوت حاصل کریں، پروزیکیوشن اپنی جو ہے وہ مضبوط کریں، تب احتساب ہوگا. اور احتساب کے ساتھ ساتھ جو ڈلیوری ہے، بنیادی مسئلہ جو عوام کا ہے وہ دو چیزیں، ایک بیڈ گورننس ہے اور دوسرا جو ہے معاشی جو صورت حال ہے. لوگوں کی قوت خرید 50% کم ہو چکی ہے، اور ان کو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئی ہے کہ ہم نے کارخانے کیسے چلانے ہیں، جو لوگوں نے سرمایہ اپنا روک لیا ہے اس سرمایہ کو مارکیٹ میں کیسے لانا ہے. میٹنگز ہو رہی ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، مختلف جو ہے وہ صنعتکاروں سے وعدے کیے جاتے ہیں، تاجر برادری سے وعدے کیے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ بیک اسٹیپ پہ چلے جاتے ہیں. تاجر اتحاد سے انہوں نے جو ہے وہ مختلف موضوعات پہ کچھ تفصیلی جو ہے مذاکرات کیے اور ان کے مطالبات تسلیم کیے، اس کے بعد نوٹیفائی نہیں کیا. اب مولانا فضل الرحمان آزادی مارچ کو جو وہ نکالیں گے، جب ڈیٹ آئے گی تو پتہ چلے گا. تاجر برادری نے 9 اکتوبر کو اسلام آباد کے گھروں کی دھمکی دی ہوئی ہے. تو آپ اندرونی چیلنجز جو ہے وہ بڑھاتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے جس پہ فوکس ہونا چاہیے، اس سے اتنے دھیان اور توجہ سے ادھر فوکس نہیں ہو رہا ہے.
जी बिल्कुल, साथ रहिएगा गोंदल साहब, यहाँ पे मीरी कराम साहब हैं, उनको भी शामिल करेंगे। मीरी कराम साहब, आप क्या समझते हैं आने वाले दिनों में जो मेजर चैलेंजेस हैं कौन से होंगे? करम इलाही गोंदल साहब ने कुछ की तरफ तवज्जो दिलाई है, आपके ख्याल में भी क्या यही इश्यूज़ हैं? गोंदल साहब की बात से मैं इतफाक करता हूँ कि टीम कमज़ोर है। टीम में, इमरान खान की टीम में बहुत से ऐसे लोग हैं जो माजी में नून लीग में थे, वो माजी नून लीग से वो पकड़ के इधर ले आए, जबरदस्ती वो पकड़ के लाए हैं, या नून लीग ने खुद उनको टिकट नहीं दी, वो जो कुछ ये भी इमरान खान को डिफ्यूज करने के लिए, इमरान खान को नाकाम करने के लिए नून लीग ने कुछ लोगों को कहा तुम उनकी टीम में चले। ऐसा भी नहीं है, ऐसे मासूम नहीं है। बात ये है कि कुछ पीपल्स पार्टी से आए, कुछ नून लीग से आए, लेकिन जो इनके अपने लोग हैं, चले एक तो जहां जहां से आए वो तो कसूर फिर भी इमरान खान साहब का तो है कि उन्होंने कबूल किया, उनको टिकटें दी। अभी जो कसूर तो तब हो इमरान खान को पता हो कौन आने वाला है। इमरान खान को तो ये कहा जाता था आज रुमाला इसके गले में डालना है, सुबह चार बंदे सामने खड़े हैं, देखो जी आओ जी पीटीआई। चाहे उनका उनका माजी जैसा भी हो, वो इमरान साहब के ऊपर जितने भी जाती हमले करते रहे हो, बिल्कुल इमरान खान पे क्या, इमरान खान साहब का वो लिखे हुए वादे सराय की सूबे वाले वो खुसरो बख्तियार थे। अब खुसरो बख्तियार साहब किस मुंह से अपने जाएंगे वापिस जब उनसे कलमदान वापिस ले लिया जी। ये बहुत सारी चीजें हैं, वो सराय की पूरा 90 दिन के अंदर का वादा, सराय की कौम सारी खड़ी हो गई कि चलो जी जनूबी पंजाब या भावलपुर या कोई सूबा, अच्छा इसी तरह और वादे। फिर ये लोग वो आ गए, इन्होंने कहा भाई जी वादे तो किए थे सिर्फ हुकूमत बनाने के लिए, अब आवाम को तो हमने 5 साल बाद एक नई वादा देना है, तो अब लेकिन आवाम का शऊर बेदार है, फिर ऊपर से महंगाई का जोर है, क्योंकि नाअहली तो ये है, देखिए अगर बाकी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन ये बात मैं तस्लीम करता हूँ कि इस हुकूमत की टीम में नाअहल लोगों का बड़ा एक लंबी फहरिस्त है, और वो सिर्फ क्योंकि हुकूमत बनानी थी, वो उसमें वो टैलेंट था या नहीं था उसको वो जनाब वो कलमदान आपने दे दिया, तो उस मुल्क के उस शोबे का तो बेड़ा गर्क होना था, वो हो गया। अभी इमरान खान की नीयत ठीक है, इमरान खान का कोई जाती कारोबार नहीं है, लेकिन ये जितने लोग आए इन सबके जाती कारोबार है, ये सारे हुकूमती लोग, थाने की सियासत करने वाले, तमाम वो चीजें जो माजी में पै दर पै मुख्तलिफ हुकूमतों में रहे हैं वो आज की हुकूमत में भी है। भी वही शामिल है। अच्छा करम इलाही साहब, आपने भी जो अपने बात में इस बात की तरफ भी इशारा किया कि अभी ताजिर इत्तेहाद तो कर रहा है इस्लामाबाद का गिराव, लेकिन वो ताजिर लोग हैं, वो जारी बात है उनका सियासी एजेंडा नहीं है, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब यकीनी तौर पर एक तस्लीम शुदा ताकत हैं, अपना असर रखते हैं, उन्होंने भी आज़ादी मार्च के हवाले से अनाउंस किया हुआ है, उसकी हतमी तारीख का ऐलान भी उन्होंने करना है, इस बारे में वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून से भी जो है वो मशावरत कर रहे हैं। क्या देखते हैं, क्या ये मार्च होगा नवंबर में होगा या अक्टूबर में ही हो जाएगा, और अगर ये मार्च हुआ तो क्या सिर्फ मार्च होगा या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो 126 दिनों का धरना था उस तरह की कोई चीज़ होगी? देखें, इसमें पहली बात तो ये है कि क्या मौलाना फजलुर रहमान को मार्च तक पहुंचने देना है, ये नौबत आने देनी है कि वो इस्लामाबाद लोग लेकर आए, ये हुकूमत के अपने हाथ में है। हुकूमत ने, मैंने पहले भी अर्ज किया कि हुकूमत का काम था कि कश्मीर के इशू को मेन फोकस बनाया है, अगर आपने बैरून मुल्क जाकर तो अंदरून मुल्क भी उसको मेन फोकस बनाया, आप सारी सियासी जमातों को इस एक एजेंडे पे इकट्ठा करें, और मैं ये समझता हूँ कि हजार इख्तलाफात हों मुख्तलिफ सियासी नजरियात के लिहाज से या कोई और सोच की वजह से भी, कश्मीर एक ऐसा इशू है कि जिसपे सब में इतफाक हो सकता है, और ये इतफाक पैदा करना हुकूमत का काम है। आप नवाज शरीफ से बात नहीं करना चाहते, आप आसिफ जरदारी साहब से बात नहीं करना चाहते, आप ना कीजिए, लेकिन उनकी पार्टी में दीगर लोग मौजूद हैं, आप उनसे बात कीजिए। आप मौलाना फजलुर रहमान से बात नहीं करना चाहते तो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से आप बात कर लीजिए कि भाई ये मसला है, इस वक्त हमें आपस में लड़ना है या हमें कश्मीरियों के लिए लड़ना है, ये तय कर लें, तो फिर मेरा ख्याल है कि मामला जो है वो आसानी से बेहतरी की तरफ लाए जा सकते हैं। बसूरत दीगर मौलाना फजलुर रहमान के पास चूंकि एक वसी जो है वो नेटवर्क मौजूद है मदारस का, और उसमें तलबा जो है वो लाखों की तादाद में है, तो उन्हें सियासी वजन के लिए तो मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी की हिमायत दरकार है कि उनकी लीडरशिप आ जाए, उनके वर्कर्स आ जाएं, लेकिन अगर वो नहीं भी आते और मौलाना फजलुर रहमान जो है वो सड़कों पे निकल आते हैं तो ये एक बड़ा जो है वो बहरान पैदा हो जाएगा, एक बड़ा मसला पैदा हो जाएगा कि आप उनसे निमटेंगे, आपकी हुकूमत लॉकडाउन हो जाएगी, इस्लामाबाद बंद हो जाएगा,
या आप जो है वो श्रीनगर जो बंद पड़ा है उसको खुलवाने की गोदल साहब गोदल साहब मेरा सवाल है कि आप श्रीनगर को खुलवा गोदल साहब ये मौलाना फजलुर रहमान के जो मदारिस के बच्चे हैं ये वहाँ पढ़ने गए हैं या सड़कें ब्लॉक करने गए हैं? मौलाना फजलुर रहमान ने उनके वालदैन से ये वादा किया है कि इनको हाफिज कुरान आलिम दीन बनाऊंगा या सियासत के लिए सड़कें ब्लॉक करने के लिए इस्तेमाल करूंगा? ये तो बिल्कुल उनके जिस मकसद के लिए वो तलबा वहाँ मौजूद हैं उसके बरक्स अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर उनके खर्चे अखराजात का वादा करें और वो रोड कभी भी ब्लॉक कर दें किसी भी गवर्नमेंट के लिए कर दें, क्या इस तमाम धरने का ये पीछे पस मंजर है? देखें अमीर साहब, बात ये है आप मुझसे ज्यादा बाखबर भी हैं और मामलात को समझते भी हैं। दीनी मदारस में जाहिर दीनी मदारस है तो वहाँ दीन की तालीम दी जाती है और अगर दीन को खतरा है का नारा लगाया जाएगा तो वो बच्चे जो है वो सबसे आगे नजर आएंगे और ये उम्र ऐसी होती है कि जिसमें सिर्फ जज्बात होते हैं, होश नहीं होता है, समझदारी नहीं होती है, मामलात का पता नहीं होता है, जो नारा लीडर ने लगाया उसके पीछे सबने दौड़ना है तो वो एक ऐसा नेटवर्क है वो बड़ा मतलब मसला पैदा हो जाएगा। जो मैं असल में अर्ज करना चाह रहा हूँ कि इस वक्त हुकूमत के सोचने का काम ये है कि जो श्रीनगर मैसूर लोग हैं वो लॉकडाउन हुआ हुआ है उसको कैसे खुलवाना है या नौबत यहाँ तक ले आनी है कि इस्लामाबाद भी लॉकडाउन हो जाए और आपको अपनी पड़ जाए। चलिए अकरम भाई साहब साथ रहिएगा, कुछ कॉलर्स ने भी हमें ज्वाइन किया उनको शरीक कर लेते हैं फिर बात को मजीद आगे बढ़ाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम जी, मैं बस अल्लाह ताला ही इस मुल्क की हिफाजत करे, बाकी तो इन्होंने छोड़ा कुछ नहीं है। जो वादे करके आते हैं इतने बड़े बड़े अवाम को ख्वाब दिखाते हैं और अपने हुक्मरानी के ख्वाब पूरे कर लेते हैं तो फिर तो अवाम के मुल्क के ख्वाब तोड़ के उनको चकनाचूर कर देते हैं जी। ये ख्वाब है उस्मान बुजदार और ये फरदोस आशी कवान और फवाद चौधरी, चले वो सिलेक्ट होकर आए, जुल्फी बुखारी तो सिलेक्ट होकर नहीं ना आया, उसको क्यों साथ लगाया हुआ है कि हर जगह वो साथ होता है? लेकिन क्या दोस्तों की दोस्तों का ख्याल तो रखना चाहिए ना। एक तकरीर ने पूरी काया पलट दी इमरान खान की, पाकिस्तान की काया कौन पलटेगा? ये लोग कश्मीर की जंग लड़ेंगे, ये जो अफगानों में बैठे हुए हैं ये लड़ेंगे? इनको तो अपने जो करप्शन है जो मुल्क के साथ कर रहे हैं उससे फुर्सत नहीं है। चलें शुक्रिया, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है उनको भी शरीक कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं स्वीडन से बोल रहा हूँ। देखिए पहली बात तो ये है कि यूनाइटेड नेशन में जो इजलास होता है वहाँ पे तो वो कुश्ती, वहाँ पे मुक्के को सुनने वाली कुश्ती तो होती नहीं है कि लोग बोले जी कि ये तकरीर इसने की, सब दुनिया ने तकरीर करनी होती है वहाँ पे। और आपके 70-72 साल का जो रिकॉर्ड है वजीर आजम का वो आप चेक कर लें और इमरान खान का चेक कर लें। ये तो सदर आपकी बीवी की तस्वीर वहां लगा के उसने बता दी थी कि ये मेरी बीवी देख के शायद मुझे वहां पे छोड़ देंगे। देखिए बात सुने, आपको तारीख का पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की अफवाज ने जो सरेंडर किया था भुट्टो ने करवाया था, भुट्टो लालची आदमी था, उसने हुकूमत उसको नहीं मिलनी थी अगर फौज को सरेंडर न करवाता। तो ये लोग कहते हैं जी कि मसला अफवाज ने किया, नो, ये भुट्टो जो था उसने सरेंडर करवा के उधर तू उधर मैं की कुर्सी इस्तेमाल करने के लिए उसने किया था। मलिया लोधी के लिए मैं जानकारी से कह रहा हूं आपको, मैंने एक खत लिखे कई सब लोगों को, मलिया लोधी को हटाओ। मलिया लोधी क्या पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों में से एक औरत है जो 10 दफा तो सफीर बनती है और कितने सालों से वहां यूएनओ में बैठी हुई है? ये पाकिस्तान के लोग क्या नालायक लोग हैं? सब लोगों का हक मिलना चाहिए कि गणदार और काबिल लोगों को बड़ी बड़ी सीटों के ऊपर बैठाया जाए। जी चलें शुक्रिया, आपने भी अपने जो जज्बात हैं उनका इजहार किया। अच्छा करम लाही गोंदल साहब, एक जो नुक्ता आपने अपनी बात में बयान किया वो ये था कि हुकूमत को कोशिश करनी चाहिए कम अज़ कम कश्मीर के यक निकाती एजेंडे के ऊपर तमाम जमातों को इकट्ठा कर ले, और इसमें ज़ाहरी बात है पाकिस्तान की हर जो सियासी जमात है वो कश्मीर के हवाले से अपने खसूसी जज्बात रखती है, लेकिन अपोजिशन को तो पहले से ही हुकूमत के ऊपर किसी किस्म का एतबार नहीं है और वो इस बात का बरमला इजहार भी कर चुके हैं, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो, जमात इस्लामी हो, वो किसी भी किस्म की रियायत देने के लिए तैयार नहीं है। और बाज़ हल्के यहाँ तक कह रहे हैं कि जब ये कश्मीर वाला मामला तमाम शुरू हुआ इमरान खान साहब और ट्रंप की मुलाकात के बाद से, कि इमरान खान तो अमेरिका के अपने गुज़श्ता दौरे में कश्मीर बेच आए हैं, तो किस तरह मुमकिन हो पाएगा कि अगर हुकूमत कोशिश कर भी ले अपने वफूद और नुमाइंदे जो मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के लोग हैं उनके पास भेज भी दे कि वो कश्मीर के ऊपर कम अज़ कम जमा कर सकेंगे? और क्या ये तासुर नहीं उभरेगा कि हुकूमत कश्मीर को अपनी हुकूमत मुस्तहकम करने के लिए, अपने 5 साल पूरे करने के लिए इस्तेमाल कर रही है?
देखें तासुर तो इससे पहले भी बहुत से जो है वो उभर रहे हैं और उभरते रहे हैं, बात जो है वो अब तासुर की नहीं है। और जहां तक जो है वो अपोजिशन जमातों का मामला है, मैं ये समझता हूँ जाती तौर पर कि अगर हुकूमत के सरकर्दा अफराद अपोजिशन लीडरों से जिनसे भी मिलना चाहते हैं आप उनसे मिलें और उनको दावत दें, तो अखलाकी तौर पर अपोजिशन जमातें जो है वो मजबूर हो जाएंगी कि वो आपके साथ आके खड़े हों, क्योंकि ये अवाम के जज्बात का मामला है। कश्मीर जो है वो हर आदमी के साथ वाबस्ता मामला है, हर एक के दिल में जो है वो दर्द है। तो कोई भी सियासी जमात मुतम्मल नहीं हो सकती कि हुकूमत अगर एक कदम आगे बढ़ेगी तो वो जो है वो दो कदम आगे ना बढ़े। और इसका जो है वो इंडिया मेरा ख्याल है दोनों बड़ी जो जमातें हैं वो दे चुकी हैं कि कश्मीर के मामले पर हम साथ हैं, आप अमली इकदाम कीजिए, आप ठोस पॉलिसी इख्तियार कीजिए, हिकमत अमली बनाइए, लोगों को एतमाद में लीजिए। बात सिर्फ इतनी सी है कि आप मिलें, एतमाद में लें, आप करना क्या चाहते हैं, आपका प्लान क्या है। ये कोई दो या चार दिन की बात नहीं है, ये फौजकशी की भी बात नहीं है कि आप जो है वो हमला कर देंगे और आजाद करा लेंगे। ये आपने पूरी एक चौमुखी लड़ाई लड़नी है, फिर जाके जो है वो आप मामलात को बेहतर बना सकते हैं। तो वो सबको आप एतमाद में लीजिए और सारा फोकस इस पे रखिए। और जो आपके पोंपू हैं, हमारी अभी बहन ने जो है वो फवाद चौधरी साहब का नाम लिया, उस जैसे और भी बहुत से लोग हैं, उनको शटअप कर दीजिए कि आप फिलहाल ये जो मुखालफाना बयानबाजी है ये बंद कर दीजिए। अंदरूने मुल्क हमें इंतजार नहीं चाहिए, इदारे अपना काम करते रहे, किसी को नैब ने पकड़ा हुआ है ठीक है अदालत में ले जा रहे हैं ओके, वो अदालत जाने नैब जाने वो होता रहेगा, लेकिन हुकूमत जो है वो अपने आप को मेच्योरिटी के उस लेवल पे ले जाए कि आप कश्मीर का मसला हैंडल करने की पोजीशन में आ जाए। ऐसे अकेले आप लड़ाई ये नहीं लड़ सकते, आप जो है वो अकेले बिल्कुल भी ये लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती जब तक कि सारी सियासी जमातें आपके साथ ना हो, और ये वक्त है कि उनको साथ मिलाने की कोशिश करनी चाहिए। जी दुरुस्त। अच्छा एक और कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। हाँ जी वालेकुम सलाम जी, मैं आपका प्रोग्राम देख रही हूँ, मुझे इतना अच्छा लग रहा है। मैं आपको बताऊं, मैं 45 साल से ना कश्मीरियों को जानती हूँ, जो कश्मीरी है ना उनको 45 साल से जानती हूँ। हम ना कालीनों का काम करते थे जी। तो ये हमारे पास ना कश्मीरी सिल्की माल लेके आते थे 45 साल से अभी तक, 5-6 साल पहले तक। लेकिन ये हमें बोलते थे कि ये पाकिस्तान क्यों इंटरफेयर कर रहा है हमारी हमारी लाइफ में, हमारे मुल्क में। हम पाकिस्तान को नहीं पसंद करते, हम खुद आजादी मांगते हैं, ये हमारा सिर्फ मदद करे हमें, हमने पाकिस्तान के साथ नहीं मिलना। मैं आपको सच्ची बता रही हूँ, बिल्कुल नहीं वो पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते। जो अवाम है वो ना इंडिया के साथ है ना पाकिस्तान के साथ है, वो कहते हमारी मदद करे पाकिस्तान, लेकिन हमने आजादी ले। बिल्कुल, ये आपने एक स्टोरी बयान की है, बहुत से लोग अपना अपनी राय रखते भी हैं, लेकिन हमारा मुतालबा भी और पाकिस्तान का भी जो मुतालबा है वो हमेशा से ये रहा है कि उनको हक़ खुद इरादियत दी जाए, उनसे पूछा जाए कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं, और अगर किसी के साथ नहीं रहना चाहते तो यकीनी तौर पे उनको ये इख्तियार है कि वो अपने ख़ुद मुख्तार कश्मीर की तरफ जाएँ और अपनी एक जो अलग से रियासत है, अलग से मुल्क है उसका, और लेकिन कम अज़ कम किसी भी किस्म के बैरूनी तसल्लुत से आज़ादी होनी चाहिए और बग़ैर किसी दबाव के वो ये फ़ैसला करने में आज़ाद हों। जी करम इलाही गोंदल साहब, हम मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, यहाँ पे मेरी कराम साहब भी मौजूद हैं। मीर साहब, मुख्तलिफ चैलेंजेस के हवाले से बात हो रही है, हमने देखा कश्मीर का तो चले ठीक है एक है जो, और इसके ऊपर कोशिश की जानी चाहिए यकीनी तौर पे कि किसी तौर पे भी अपोजिशन जमातों को एक नुक्ते के ऊपर लेके आया जाए, लेकिन जैसे करम इलाही गोंदल साहब ने भी अपने अपनी बात में बयान किया कि हुकूमत के अंदर से ही कुछ एलिमेंट्स हैं, ख़ासतौर पर फवाद चौधरी साहब हो गए, फिरदौसा शेख अवान साहिबा हो गई, मुख्तलिफ लोग जो हर वक्त अपोजिशन को, उनके रहनुमाओं को, इवन सोशल मीडिया पे उनके कारकुनान को भी ट्रोल करते नज़र आते हैं, उनके बारे में सख्त बयान देते रहते हैं, इनको किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है और कौन करेगा अगर वाकई तौर पे पाकिस्तान के अंदर हमें एक कौमी यकजहती बनानी है, और कौन करेगा? मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ कि इमरान खान साहब तो ख़ुद मारूफ हैं अपने मुखालफिन को यॉकर करवाने के, बाउंसर्स करवाने के, और किसी किस्म की रू रियायत ना देने के। इनको इसके अलावा कुछ और आता नहीं है, फवाद चौधरी को सिवाय इस तरह की बातें करने के अलावा कुछ भी नहीं आता। वो अगर टेक्निकली या तो बदमाशी कर लें या फिर सियासत कर लें, जो उनका एक मिजाज है। दुरुस्त। इसी तरह फिरदौस आशिक अवान साहिबा को ने माजी में भी यही काम किया, उन्होंने कहा चलो यही कंपेयरिंग दोबारा मिल गई है मुझे, तो किसी और पार्टी में सही लेकिन अल्फाज वही हैं, बस अपने किसी जरदारी साहब की जगह इमरान खान साहब का नाम लेना पड़ता है।
تو کام وہی ہے ان کا، وہی الفاظ ایک اور پارٹی کے لیے استعمال کر رہی ہیں وہ. تو بیسیکلی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان کو کوئی بہتری، کوئی ڈیولپمنٹ، کوئی نئی بات کرنی چاہیے. اور وہ انتہائی عوام اس چیز سے تنگ ہے کہ یہی شکلیں پہلے تھیں، یہی شکلیں ادھر ہیں، اور دوسروں سے بدتمیزی سے بات کرنا. تمیز یعنی ایک چہرہ ہوتا ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا، جو بندہ بات کر رہا ہوتا ہے اس پارٹی کا چہرہ ہوتا ہے. تو آپ اپنی پارٹی کے لیے اپنے چہرے لے کر آئے نا، یہ دوسری پارٹیوں کے چہرے لا کے آپ نے اپنی پارٹی کے سامنے رکھ دیے، یہ سمجھ سے باہر ہے یہ عمران خان کی پالیسی. عمران خان کو خود باقی چیزوں کی سمجھ ہے. اگر ہی میں اس جگہ پہ بالکل اختلاف رکھوں گا عمران خان کی اس بات سے جی، کہ اگر جو لوگ آپ کے ساتھ تھے پی ٹی آئی میں، آج وہ لوگ سائڈ لائن ہیں اور یہ نئے چہرے بیچ میں ہیں، اور یہ کون ہیں جن کو خود پی ٹی آئی والے نہیں جانتے. بالکل ٹھیک. اچھا کرم لائی گوندل صاحب، بالکل پروگرام کے آخری مرحلے پہ ہیں. ہم نے مختلف عوالوں سے بات کی جو چیلنجز ہیں اس وقت حکومت کو. نون لیگ اس وقت آپ کے خیال میں چونکہ آپ وہاں پہ موجود ہیں، پاکستان کی مختلف سیاسی جماعتوں کی جو مووز ہیں اس کے اوپر اپنی نگاہ بھی رکھتے ہیں، کتنا کیا کوئی اس کی آگے سیاست کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب تو بظاہر ابھی تک گومگو کی کیفیت میں لگتے ہیں، اور وہ ایون جو پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ حلقے ہیں وہ بھی اب اس طرف اشارے دے رہے ہیں کہ ان کو شہباز شریف صاحب کی سیاست کی سمجھ نہیں آ رہی. دیکھیں، اصل میں تو مسلم لیگ نون کے کسی بھی رہنما کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے آگے جو ہے وہ کیسے بڑھنا ہے. مختلف بیانیے ہیں، دو بیانیے زیادہ لوگ جو ڈسکس کرتے ہیں کہ ایک شہباز شریف صاحب کا ہے کہ مل ملا کے اور ایک درمیانی رستہ اختیار کر کے آگے بڑھنا چاہیے، اور ایک جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ یا نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے کہ اب جو ہے جتنا ہمارا نقصان ہونا تھا ہو چکا، تو اب ہم کسی بھی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. یہ دونوں تو ساتھ چلتے رہیں گے. یہ پارٹی جو ہے اس کی سیاست کی آپ نے بات کی ہے جی، تو جس دن اس پارٹی میں یہ فیصلہ ہو گیا کہ شریف فیملی کے علاوہ بھی اس پارٹی کو کوئی لیڈ کر سکتا ہے، تو اس دن سے اس پارٹی کی نئی سیاست شروع ہوگی. وگرنہ ان کے ساتھ صورتحال یہی چلنی ہے، یہ اندازہ سب کو ہے. مسلم لیگ نون کے ایک دو رہنماؤں سے آف دی ریکارڈ یا غیر رسمی گپ شپ ہوتی ہے تو پتہ چلتا رہتا ہے کہ ان کو بھی اندازہ ہے کہ اگر ہم نے شریف فیملی کے علاوہ کوئی اور لیڈر نہ چنا، کسی اور کو اپنا لیڈر نہ بنایا، انہی کے گرد گھومتے رہے، تو جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ ہوتا رہے گا. لیکن میں وہ واپس اس نقطے پہ آتا ہوں کہ یہ معاملات تو اداروں کے اور وہ جو چل رہے ہیں وہ چلتے رہے، حکومت جو ہے اس کو سٹینڈ لینا ہے وہ کہاں کھڑی ہے کہ ہمارا اس وقت سب سے بڑا ایشو کیا ہے، وہ کشمیر ہے. دوسرا مسئلہ ہے ملک کی معاشی حالت. عوام کس کیفیت میں ہے یہ کسی کو اندازہ نہیں ہے. نہ آپ وہاں بیٹھے اسٹوڈیو میں اندازہ کر سکتے ہیں، نہ میں اپنے گھر میں بیٹھا اندازہ کر سکتا ہوں جی. باہر کسی چوک چوراہے میں عام جو علاقے ہیں وہاں پہ غریب بستیوں میں جائیں، لوگ ایک کلو آٹا اور ایک پاؤ چینی اور ایک وہ چھوٹا سا گھی کا ساشے وہ روزانہ لے رہے ہیں اور اس سے گزارا کر رہے ہیں. کیوں؟ ان کی قوت خرید اتنی کم ہو چکی ہے. تو یہ عوام اگر ابل پڑے، آپ کشمیر کا مقدمہ لڑیں گے یا پھر عوام ابل پڑے تو ان سے لڑنا شروع ہو جائیں گے. کس طرف آپ نے جانا ہے؟ تو اس کے لیے مختلف جماعتوں میں جو بھی لوگ مجبے وطن ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ مخلص ہیں، ان سب کو ساتھ ملائیں. جی کرم لائی گوندل صاحب، یقینی طور پہ قومی یکجہتی ہی اس وقت پاکستان کی جو سب سے اہم ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ شریک تھے، آپ نے اپنا وقت دیا. ناظرین، ہم بات کر رہے تھے اپنے اس سیگمنٹ میں مختلف حوالوں سے، خاص طور پہ پاکستان کو جو اس وقت درپیش چیلنجز ہیں. میر اکرام صاحب یہاں پہ موجود تھے جبکہ کرم لائی گوندل صاحب ہمیں پاکستان سے جوائن کر رہے تھے. ان دونوں احباب کا شکریہ. ناظرین، امید ہے آپ کو آج کا سگنیچر ٹاک پسند آیا ہوگا، اور آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.